क्या आपको पता है कि सर्दी जुकाम से हर साल लाखों लोग परेशान होते हैं। सर्दी का मौसम आते ही खांसी, गला दर्द और बुखार आम हो जाते हैं। लेकिन अब चिंता की कोई बात नहीं। आइए जानें एक अद्भुत टेबलेट के बारे में, कोल्ड माइंड। कोल्ड माइंड टेबलेट आपकी सर्दी जुकाम के लिए रामबाण साबित होती है। इसमें विशेष सामग्रियां होती हैं जो खांसी और गला दर्द को तुरंत राहत देती हैं। इसकी सहायता से आप बुखार को भी जल्दी काबू कर सकते हैं। बस एक टेबलेट लें और महसूस करें ताजगी। सर्दी के इस मौसम में अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और कोल्ड माइंड के साथ महसूस करें